एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का हमारे इस लाइफ स्टाइल सुनील मौर्य चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम आपको अपने इस वीडियो में काली खांसी या कुकर खांसी भी कहते हैं, इसी के घरेलू उपचार के बारे में बताएंगे। तो इससे पहले हम आपको ये बात बता दें कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक कर दें। तो काली खांसी यानी कुकर खांसी में आपको इस तरह की समस्या होती है, ये भी जान लें। काली खांसी में क्या होता है, आपको छींकें आती हैं, नाक जो होता है भारी हो जाता है, नाक जाम हो जाता है, नाक बहने लगता है और बंदा हूँ हूँ कर खांसता रहता है। तो आज हम आपको इसी के घरेलू उपचार के बारे में बताएंगे। तो आइए जान लेते हैं इससे घरेलू उपचार क्या है। इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको पंसारी के दुकान से फिटकरी, जिसका नाम है फिटकरी, उसको ख़रीद कर लाना है। उसको तवे या कढ़ाई में डालकर गरम कर लें। गरम करने के बाद इसको अच्छी तरह से कूटकर चूरन बना लें। ये बच्चे और बड़े दोनों के लिए ही बहुत ही अधिक फ़ायदेमंद है, और बच्चे को तो काली खांसी से अधिक समस्या हो जाती है। तो इसको आपको क्या करना है, चूरन बनाने के बाद एक रत्ती और थोड़ी सी चीनी मिलाकर छोटे बच्चे को दें इसका सेवन करने के लिए। अगर कोई बड़ा व्यक्ति है तो उनको आप 2 रत्ती दें। ये क्रिया आपको कम से कम 1 सप्ताह तक करनी है। 1 सप्ताह तक करने के बाद आप पाएंगे कि जो काली खांसी थी यानी जो कुकर खांसी थी वो बिल्कुल ही जड़ से ख़त्म हो गई। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल पर जाकर कमेंट करें और हमारे इस वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।